Hello guys, and welcome back to another video from my YouTube channel, that is Vipin Sharma Biology Tutorials. And in today's video we are going to talk about the applications of biotechnology. In the very last lecture we have talked about the basics of application of biotechnology, jahan par humne baat ki thi that what are going to be the applications of biotechnology, what are the different areas in which we can use biotechnology for the benefit of humans as well as for different kind of plants as well. सो उसके बारे में अब हम डिटेल में थोड़ी बहुत बातें करने वाले हैं. वी आर गोइंग टू टेक दिस पर्टिकुलर टॉपिक इन अ लिटिल बिट डिटेल एंड इन द वेरी फर्स्ट लेक्चर वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द एप्लीकेशंस इन एग्रीकल्चर, मतलब कि बायोटेक एग्रीकल्चर को कैसे एनहेंस कर सकती है. व्हाट आर द डिफरेंट एप्लीकेशंस ऑफ बायोटेक इन केस ऑफ एग्रीकल्चर, हाउ वी कैन इंक्रीज द फूड प्रोडक्शन, हाउ वी कैन इंक्रीज द क्वालिटी एज वेल एज द क्वांटिटी ऑफ डिफरेंट काइंड ऑफ फूड मटीरियल्स, दैट वी आर गोइंग टू टेक इन टू अकाउंट in today's lecture. So there can be different kind of agricultural practices, alag alag tarike ke agriculture ho sakte hain, and there are three major type of agricultural practices. The first is agrochemical based. Agrochemical based ka matlab ye hai ki yahan par we are trying to utilize different kind of agrochemicals in case of agriculture. What are agrochemicals? These are different kind of chemical fertilizers as well as pesticides. ओके जो हम केमिकल फर्टिलाइजर्स या फिर पेस्टिसाइड्स यूज़ करते हैं, विच यूज़ टू अक्यूमुलेट इनसाइड द क्रॉप, विच आर क्वाइट हार्मफुल फॉर ह्यूमन बींग्स, जो कि उन ग्रेन्स को खाते हैं जो हम एग्रीकल्चर में उगाते हैं, उन ग्रेन्स को जब हम खाएंगे सो दैट पर्टिकुलर केमिकल्स गेट यू नो ट्रांसमिटेड इन टू आवर बॉडी, दैट इज़ क्वाइट हार्मफुल फॉर अस. तो एग्रोकेमिकल बेस्ड एग्रीकल्चर जो है ये काफ़ी ज़्यादा हार्मफुल भी है, लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम्स इट इज़ यूज्ड इन आवर कंट्री. द सेकेंड टाइप ऑफ एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस इज ऑर्गेनिक. ऑर्गेनिक में क्या होता है, द सिंपल सब्सटेंसेस, द ऑर्गेनिक मैन्योर विच इज़ प्रेजेंट इन द हाउसेज इन द विलेजेस, दैट पर्टिकुलर थिंग इज़ यूज्ड इन द फील्ड्स. तो जो आम खेत है उनमें जो डिफरेंट काइंड ऑफ ऑर्गेनिक थिंग्स हैं, जो गोबर की खाद वगैरह जो नॉर्मल मैन्योर होता है उसको यूज़ करके जो खेती की जाती है, दैट इज़ नोन एज ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर. एंड द थर्ड वन इज़ genetically engineered crop based system. It means that we are going to engineer that particular crop. Okay, us crop mein we are going to change it genetically. We will send a particular genetic element, for example this is a particular gene of interest or genetic element, hum usko plant ke cell mein introduce karwa denge. After that particular gene is introduced into the plant cell, this is now genetically modified, then all the cells of that plant will be of this type. Okay, they will have a character जो कि हम चाहेंगे. Okay, they have all the characters that are desired by us. If we want to increase some pest resistance in case of some plants, then we can introduce that pest resistant gene, okay, that insecticidal gene into the plant so that it may be insect resistant. तो ऐसे करके हम काफ़ी सारे important characters हैं जो कि एक particular plant में दे सकते हैं. We can send some genes of different kind of things. For example, in rice we can send a gene for vitamin A production. So nowadays jo rice ugaya ja raha hai, that is rich in vitamin A. So different kind of practices are done in case of agriculture in which genetical engineered crops are being made, jo ki kafi zyada beneficial hain, and they are very much important for the increase in food production. So there are three type of basic agricultural practices. One is agrochemical based, jahan par fertilizers aur हम यूज़ करेंगे पेस्टिसाइड्स, इंसेक्टिसाइड्स वगैरह. ऑर्गेनिक में वी विल यूज़ सिंपल ऑर्गेनिक मैटर एज वेल एज इन जेनेटिकली इंजीनियर्ड क्रॉप्स. वी विल जेनेटिकली इंजीनियर दैट पर्टिकुलर थिंग, वी विल मेक इट जेनेटिकली मॉडिफाइड, ओके, जिसकी वजह से कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें उस पर्टिकुलर प्लांट में आ जाएंगी. नाउ देर आर सम बेसिक डेटा दैट आर गिवन इन NCERT अबाउट ग्रीन रेवोल्यूशन. ग्रीन रेवोल्यूशन क्या था, इट इज़ अ प्रैक्टिस. ओके, ग्रीन सिंपली मीन्स दैट इट इज़ रिलेटेड टू क्रॉप. ओके, सो ग्रीन रेवोल्यूशन में क्या था, दे हैव टेकन एन ओथ कि हम फूड प्रोडक्शन को बहुत ज़्यादा बढ़ाएंगे. सो दे हैव कैप्ट दैट प्रॉमिस एंड दे हैव इंक्रीज द फूड प्रोडक्शन इन इंडिया अप टू ट्रिपल क्वांटिटी, यानी कि उन्होंने तीन गुना ज़्यादा फूड सप्लाई को बढ़ा दिया, विच इज़ पार्टली ड्यू टू इम्प्रूव्ड वराइटीज़. जो वराइटी में चेंज आया था, दैट इज़ नॉट द मेजर कॉज, दैट इज़ ओनली द पार्शियल कॉज. ओके, बट इट इज़ मेनली ड्यू टू द मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस एंड यूज ऑफ एग्रोकेमिकल्स. जो फर्टिलाइजर्स और पेस्टिसाइड्स होते हैं, दैट आर वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अ पर्टिकुलर क्रॉप. द फर्टिलाइजर्स गिव द इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट्स टू द क्रॉप एज वेल एज द पेस्टिसाइड्स प्रोवाइड डिफरेंट काइंड ऑफ रेजिस्टेंस टू द क्रॉप.
और जब उसके पास अच्छे से न्यूट्रिएंट भी होगा और अच्छे से वो रेजिस्टेंट भी होंगे, तो ऑब्वियसली उनकी ग्रोथ जो होगी ज़्यादा होगी। सो ग्रीन रेवोल्यूशन ने 3 गुना ज़्यादा तो बढ़ा दी प्रोडक्शन, बट नाउ द ग्रेन्स आर नॉट दैट मच सफिशियंट फॉर ह्यूमंस। यू नो वेरी वेल अबाउट द इंक्रीजिंग पॉपुलेशन। सो इवन आफ्टर द फूड प्रोडक्शन इज ट्रिपल आफ्टर ग्रीन रेवोल्यूशन, वी आर नॉट इवन एबल टू सेटिस्फाई और फुलफिल द फूड नीड्स ऑफ पीपल। सो वी हैव टू डू समथिंग। सो जाहिर सी बात है, हमने एग्रोकेमिकल बेस्ड इंजीनियरिंग तो करके देख ली, एग्रीकल्चर हमने करके देख लिया एग्रोकेमिकल से, ओके, बट द पार्टली थिंग दैट इज डन इज द चेंज इन वराइटी। वी हैव नॉट चेंज द वराइटी ऑफ दैट क्रॉप अप टू अ लार्जर एक्सटेंट, दैट इज ओनली द पार्टली रीजन। इट मीन्स कि अगर हम वराइटीज में कुछ ज़्यादा चेंज ले आए तो ऑब्वियसली हमारी नीड्स पूरी हो सकती हैं, बिकॉज हमने एग्रोकेमिकल चीज़ें तो करके देख ली। द एग्रोकेमिकल बेस्ड यू नो फार्मिंग इज नॉट दैट मच एफिशियंट टू इंक्रीज द क्रॉप यील्ड अप टू सेवरल फोल्ड्स, बट द जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स मे डू दैट थिंग, एंड द फर्टिलाइजर्स एंड पेस्टिसाइड्स आर क्वाइट कॉस्टली। सो ईच एंड एवरी फार्मर कैनॉट अफोर्ड दैट। हर किसान के बस की बात नहीं है एक पर्टिकुलर फार्मिंग करनी जिसमें कि फर्टिलाइजर्स और पेस्टिसाइड्स यूज हो पाएँ। दैट्स वाई इट इज़ नॉट एन एफिशियंट वे टू इंक्रीज द फूड प्रोडक्शन। दैट्स वाई जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स कम्स इन टू प्ले। When we manipulate the genetic system of a particular organism, that it will start making different kind of things, different kind of products which may be beneficial for human beings. Okay? So let's talk about the genetically modified organisms. Genetically modified organisms can be fungi, can be plant, can be animal, or even bacteria. Whenever we insert some extra gene into some another organism or into the host cell, then it behaves like genetically modified organisms because its genetic material is now manipulated, is now changed because we have added a new gene to it. तो कोई भी ऐसा organism है, चाहे वो fungus हो, चाहे वो plant हो, चाहे वो animal हो, अगर उसमें हम अपना कोई interest का gene, whenever we insert some gene of interest, then it becomes genetically modified organism. So we have created many plant varieties with the help of genetic modification. सो वट आर द कैरेक्टर्स ऑफ दिस प्लांट, क्या क्या फर्क पड़ा जेनेटिकली मॉडिफिकेशन से। दे आर मोर टॉलरेंट ओके टू अबायोटिक स्ट्रेस। अबायोटिक मीन्स नॉन लिविंग स्ट्रेस, इट इज नॉट द स्ट्रेस फ्रॉम लिविंग ऑर्गेनिजम्स, इट इज द स्ट्रेस दैट इज कॉज ड्यू टू अबायोटिक फैक्टर्स सच एज कोल्ड, दैट इज विंटर, दैट इज ड्रॉट, और द लेस सप्लाई ऑफ वाटर, द हाई और लो सॉल्ट कंसेंट्रेशन एज वेल एज हीट। इन सब से एक पर्टिकुलर प्लांट को टॉलरेंस मिल गई या फिर रेजिस्टेंस मिल गई। द प्लांट इज नाउ मच मोर टॉलरेंट टू अबायोटिक स्ट्रेस सच एज कोल्ड, ड्रॉट, हीट एज वेल एज सॉल्ट कंसेंट्रेशन। नाउ वी हैव रिड्यूस्ड द रिलायंस ऑन केमिकल पेस्टिसाइड्स। इट सिंपली मीन्स दैट वी हैव रिड्यूस्ड द यूज ऑफ केमिकल पेस्टिसाइड्स। व्हाई? बिकॉज वी हैव मेड दैट पर्टिकुलर प्लांट केमिकल पेस्टिसाइड्स रेजिस्टेंट। दैट प्लांट इज ऑलरेडी पेस्टिसाइड रेजिस्टेंट। उसको पहले ही उसके अंदर ऐसा जीन है कि कोई पेस्टिसाइड्स उस पर अटैक कर ही नहीं सकता, कोई पर्टिकुलर पेस्ट। सो उसके अंदर पहले ही पेस्टिसाइडल प्रॉपर्टीज़ हैं, इंसेक्टिसाइडल प्रॉपर्टीज़ हैं। वी हैव ऑलरेडी इंसर्टेड अ जीन विच इज़ रिस्पॉन्सिबल फॉर द इंसेक्टिसाइडल और पेस्टिसाइडल प्रॉपर्टीज़। इट सिंपली मीन्स वी डू नॉट नीड एक्स्ट्रा केमिकल्स, ओके, वी डू नॉट नीड टू स्पेंड सम एक्स्ट्रा मनी टू बाय केमिकल पेस्टिसाइड्स। दीज आर इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज ऑफ जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप, एज वेल एज दे रिड्यूस द पोस्ट हार्वेस्ट लॉसेज। जब एक फसल होती है उसकी कटाई के बाद जो लॉसेज होते हैं, द लॉसेज दैट टेक्स प्लेस आफ्टर द हार्वेस्टिंग ऑफ अ पर्टिकुलर क्रॉप, इट इज़ नाउ रिड्यूस्ड, ओके, बिकॉज वी यूज डिफरेंट काइंड ऑफ थिंग्स इन सेवरल वे, सो वी कैन यूज द रिमेन्स एज वेल, ओके। दे हैव इंक्रीज द एफिशिएंसी ऑफ मिनरल यूजेज। दे टेक वेरियस काइंड ऑफ मिनरल्स फ्रॉम सॉइल। सॉइल में से काफ़ी सारे मिनरल्स होते हैं जो निकाले जाते हैं, उनका यूज जो प्लांट्स थे वो एफिशियंटली करने लग गए। सो जो मिनरल्स थे उनकी क्वांटिटी सॉइल में बनी रहेगी। इट द सॉइल इज नॉट एग्जॉस्टेड वेरी अर्ली। उसके जो मिनरल्स हैं, द मिनरल्स और द न्यूट्रिएंट्स दैट इज प्रेजेंट इन सॉइल आर नॉट एक्सप्लॉयटेड नाउ। दे आर मीन्स दैट द फर्टिलिटी ऑफ अ पर्टिकुलर सॉइल इज फॉर लॉन्ग टाइम नाउ बिकॉज वी आर यूटिलाइजिंग द मिनरल विद हाई एफिशिएंसी। दे हैव ऑल्सो इम्प्रूव्ड द क्वालिटी ऑफ फूड सच एज विटामिन ए रिच राइस, विच इज़ वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉम्पोनेंट्स दैट इज ईट इन इंडिया। तो इंडिया में जो लोग हैं खाते हैं राइस काफ़ी ज़्यादा, एंड इट इज़ नाउ विटामिन ए रिच,
It means that we have improved the quality. Now, there are some tailor-made plants. What are tailor-made plants? These are some plants which are grown for some purpose, for some specific purpose. Ek particular uddeshya ko man mein rakhte huye jo plants ugaye jate hain for a particular property or for a particular product, these are known as tailor-made plants. They gives the industry an alternative. Different industries are using different kind of things. Unke liye alternative dene ke liye ek particular चीज को ध्यान में रखते हुए एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट बनाने के लिए हम टेलर मेड प्लांट्स बनाते हैं विच सप्लाई स्टार्च फार्मास्यूटिकल्स और डिफरेंट काइंड ऑफ थिंग्स सच एज फ्यूल टू द इंडस्ट्रीज. ओके, सो नाउ लेट्स कम टू द जीएमओ, दैट इज जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स. देर इज बीटी टॉक्सिन. व्हाट इज बीटी टॉक्सिन? बीटी स्टैंड्स फॉर बैसिलस थुरिंजियंसिस. ओके, this toxin is present in bacteria, so this is cloned from bacteria and sent to the plants. This particular toxin, that is BT toxin, is resistant, or we can say that this particular toxin makes the plant resistant towards different kind of insects. ये एक toxin है और ये toxin एक chemical है जो कि हमें resistance provide करेगा towards insect. So the plant that has been given this particular toxin will be now resistant towards different kind of insects. So, जो भी plants हैं जिनमें ये toxin दिया जाएगा, that is BT, that is Bacillus thuringiensis, these are now resistant from different kind of pest because the BT is a kind of biopesticide. Okay? So, different kind of varieties are made which are, you know, resistant towards different kind of insects. These are BT cotton, which is one of grown in India, BT corn, BT rice, BT tomato, potato, soybean and etc. So there are different kind of genetically modified organisms jo ki present hain hamare aas paas, and these are insect resistant or pest resistant. Why? Because they have a specific toxin, ek specific gene hai. Okay, that particular gene is isolated from bacteria and it is now inserted or integrated into the cell of plants. Okay, now that particular gene into the plant is providing them resistant to a different kind of insects or pests. So it is acting as a biopesticide, and the different examples are BT cotton, corn, rice, tomato, soybean, etc. There are various kind of crops. So I hope ki aapko ye video samajh mein aayi hogi ki kaise kaise agriculture mein use kiya ja sakta hai biotechnology ko. Jo starting ke jo agricultural practices thi, these are of different type, these are of organic type, या फिर हम जो भी कर रहे थे, but now these are importantly genetically modified organisms type. It means that we are synthesizing or we are making different kind of genetically modified organisms जो कि अब बहुत ज़्यादा efficient हैं. They are increasing the resistant nature of a plant, they are making them, you know, resistant to a different kind of pest, as well as they are increasing the crop variety, food variety. Okay, so I hope that guys that this video is beneficial for you. Agar aapko pasand aayi, then please like, share and subscribe this video, and stay tuned for the upcoming videos on biotechnology's application. Thank you.